30 करोड़ की लागत से बनने वाला देश का पहला ऑटोमेटिक गेट रामपुर में। जनपद रामपुर हर दिन नए नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है, जिससे देश में रामपुर का नाम चर्चाओं में है। जी हां, हम बात करें जनपद रामपुर की, तो जनपद रामपुर में देश का सबसे पहले अमृत सरोवर बना, जिसका मन की बात कार्यक्रम में देश के प्रधानमंत्री मोदी ने जिक्र किया। उसके बाद देश का पहला पीएम स्वनिधि गलियारा बना और अब नया कीर्तिमान स्थापित करने जा रहा है रामपुर। अब रामपुर में भाखड़ा डैम पर देश का पहला ऑटोमेटिक गेट बनने जा रहा है, जिस पर 30 करोड़ की लागत आएगी। ये देश का पहला ऑटोमेटिक गेट होगा जो भाखड़ा डैम पर लगेगा। भाखड़ा डैम से कई नदियां निकलती हैं और कई हजार किसान अपनी खेती को इसी डैम के पानी से सींचते हैं। ऑटोमेटिक गेट लगने से डैम के पानी को रोका जा सकता है और ज़रूरत पड़ने पर किसानों की फसलों के लिए ये पानी काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। जनपद रामपुर की तहसील बिलासपुर, जहां पर भाखड़ा डैम है, भाखड़ा डैम से 12 नहरें निकल रही हैं। इन 12 नहरों से 88 गाँव के किसान जुड़े हुए हैं, जो इस पानी से अपनी फसलों को सींचते हैं। भाखड़ा डैम पर ऑटोमेटिक गेट लगेगा। इस गेट में 30 करोड़ की लागत आएगी, जिसमें 10 करोड़ रुपए शासन ने स्वीकृत किए हैं। इसके निर्माण का ठेका प्राइवेट कंस्ट्रक्शन कंपनी को दिया गया है। गेट का टूनियन साउथ अफ्रीका से खरीदा गया है। गेट लगने से डैम में ज़रूरत के मुताबिक पानी का स्टॉक भी हो सकेगा। मौजूदा वक्त में भाखड़ा डैम के पानी से 96,500 हेक्टेयर क्षेत्रफल को सिंचाई किया जा सकता है। यही जब भाखड़ा डैम पर ऑटोमेटिक गेट लग जाएगा, तो इसके बाद 17,150 हेक्टेयर क्षेत्रफल में सिंचाई सींच सकेंगे किसान। देश का पहला ऑटोमेटिक गेट बन रहा है भाखड़ा डैम पर, 10 करोड़ की लागत है, क्या कहना चाहेंगे? देखिए, ये इतिहासकार, ये मतलब इंडिया का पहला गेट होगा। पहले भी देशों में ये गेट होते थे। आज हम अपने बिलासपुर में भाखड़ा को, पहले हमारा 112 करोड़ का प्रोजेक्ट था, फिर बाहर के लोग हमारे पास आए, उन्होंने कहा कि आप इस डैम को, उन्होंने चेक किया, डैम चेक करने के बाद उन्होंने कहा कि हम एक ऐसा इसको डैम बनाते हैं जो कम लागत में आपको ज़्यादा चलने वाला, ज़्यादा साल चलने वाला। ये अभी यहाँ पे मेरे बिलासपुर में करेंगे, बहुत जल्दी स्टार्ट। कितने करोड़ की लागत बनेगा? ये मुझे लगता है कि 30-32 करोड़ की। बहुत सारे